हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो पर। और दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा कि हम किसी भी जो रूबिक्स क्यूब होता है उसके हम लास्ट लेयर के कॉर्नर्स को कैसे सॉल्व कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मेरे ये कॉर्नर सारे सेट हैं, तो अब मुझे इसको इस लेयर में बिल्कुल सही से इंसर्ट कर देना है। तो अब हमको देखना है कि इसको हम कैसे करेंगे इंसर्ट। तो दोस्तों, हमारे पास एक एल्गोरिथम होती है। एल्गोरिथम क्या होती है? फर्स्ट ऑफ ऑल ये आर, ये मतलब ये जो राइट लेयर होती है आर, और ये अप लेयर होती है यू, और इन्हीं दो लेयर से हमारा ये काम होना है। तो आर क्या होती है जो हमने बता दिया। तो ये एल्गोरिथम है हमारी। एक बार आर को हम ऊपर कर देंगे और यू को हम आगे कर देंगे। फिर जो आर को ऊपर किया था आर को वापस ही नीचे कर देंगे, यू को पीछे कर देंगे। अब मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे। कहीं भी मैं आपको दिखा सकता हूँ फिर से। एक बार आपको आर को ऊपर करना है, यू को आगे करना है। अब जिसको आपने ऊपर किया था वापस इसको नीचे कर देना है, जिसको आगे किया तो उसको आपको पीछे कर देना है। तो अब मैं आपका वीडियो स्टार्ट करता हूं, जो कि हमारा इन कॉर्नर्स को सॉल्व करना है। तो ये कॉर्नर सॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले जो पीस सेट करना है, हमें अपने क्यूब को उल्टा रख लेना है, कि मतलब जो जो सेट होने हैं उनको हमें नीचे रखना है वही लेयर को। तो जब हमने इतना कर लिया तो अब हमको ऐसे रखना है। और ये हमारा पीस जैसे जो सॉल्व नहीं है, तो अब हमको इसी एल्गोरिथम को तब तक लगाना है जब तक ये वाला पीस हमारा सॉल्व ना हो जाए। तो हम एक बार स्टार्ट करते हैं। आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे। एक बार और लगा के देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, दो बार लगाने पर मेरा ये वाला पीस सॉल्व हो गया। तो अब जो हमारा दूसरा पीस नहीं सॉल्व है उसको हमें इसी जगह पर लाना है। फिर हमको इसी एल्गोरिथम लगाना है। ये देखिए दोस्तों, हमारा दोनों पीस सॉल्व हो गया। तो अब जैसे ये वाला पीस भी हमारा सॉल्व हो गया है, तो इसको हमें इसी जगह पर लाना है। तो जब हमने इसको इसी जगह पर रखा, अब हमको उस एल्गोरिथम को तब तक लगाना है जब तक ये वाला पीस भी हमारा सॉल्व ना हो जाए। तो आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे। एक बार और लगा के देखते हैं। एक बार दोस्तों और। तो ये देखिए, हमारा ये जो पीस है ये वाला भी सॉल्व हो गया है। अब हमारा बचा लास्ट पीस। तो आपको इसे भी इसी तरफ ले आना है और इसको हम स्टार्ट करते हैं। आर को ऊपर, यू को आगे, आर को नीचे, यू को पीछे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा जो क्यूब था वो अब बिल्कुल सॉल्व हो चुका है। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए। और दोस्तों, अगर आपको पूरा क्यूब सॉल्व करना है तो उसकी वीडियो की लिंक आपकी डिस्क्रिप्शन में पड़ी हुई है।